स्वाध्याय कक्षा सातवी प्रश्न पहिला उचित शब्द द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ती करो पर्याय नाला श्रमदान अंतर्जाल प्रयासो एक अंतरजाल से हम जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं दो संगठित प्रयासों से काम आकार लेने लगा था तीन ऐजबा गांव के ठीक बीच से नाला बता था चार सभी ने एकता संगठन और श्रमदान का महत्व भी समझा था प्रश्न दूसरा कथन के सामने सही और गलत का चिन्ह लगाओ एक गांव की बस्ती नाले के एक तरफ थी पाठशाला दूसरी तरफ थी उत्तर सही दो हर कोई गंभीर होकर समस्या के हल के बारे में सोचने लगा उत्तर सही तीन, अनेक बार विद्यार्थी पूरे सप्ताह पाठशाला नहीं जा पाते थे उत्तर सही। चार भूगोल की पुस्तक में बच्चों ने पुल की जानकारी पढ़ी थी उत्तर गलत प्रश्न तीसरा किसने किससे कहा है एक आज इतने विद्यार्थियों के अनुपस्थित रहने का कारण क्या है उत्तर यह वाक्य गुरुजी ने सभी विद्यार्थियों से कहा दो, जब कभी शहर गए हैं बड़े बड़े पुल देखे भी हैं। उत्तर यह वाक्य आशीष ने सभी बच्चों से कहा तीन कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती उत्तर यह वाक्य दामिनी ने सभी बच्चों से कहा प्रश्न चौथा निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखो एक कौन सा गीत गाँव में प्रचलित हो गया था उत्तर गाँव में बरसात नाले में भरा पानी पाठशाला से छुट्टी बार की यही कहानी गीत गांव में प्रचलित हो गया था दोन पुल बनाने के लिए सामग्री खरीदने के लिए कितना पैसा एकत्रित किया गया उत्तर पुल बनाने के लिए सामग्री खरीदने के लिए बीस बीस रुपए एकत्रित किए गए तीन वर्षा के कारण प्रार्थना कहां संपन्न हुई उत्तर वर्षा के कारण प्रार्थना कक्षा में संपन्न हुई चार बच्चे कहाँ बैठकर आपस में बातचीत कर रहे थे उत्तर बच्चे चौपाल में बरगद के पेड़ के नीचे चबूतरे पर बैठकर आपस में बातचीत कर रहे थे प्रश्न पांचवा निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो ए कहानी के शीर्षक की सार्थकता बताओ उत्तर एसबा गांव के विद्यार्थी छोटे थे अनुभवहीन थे सावधानहीन थे परंतु यदि कुछ करने की चाह हो तो धीरे धीरे उसकी स्फूर्ति के रास्ते भी निकल आते हैं उन्होंने नाले पर पुल बनाने का निश्चय किया पैसा इकट्ठा किया उनकी लगन देखकर गांव के लोग उनकी मदद के लिए आगे आ गए एक बुजुर्ग ने रेत उपलब्ध करवाई अन्य लोगों ने श्रमदान किया और सबके सामूहिक प्रयासों से पंद्रह दिनों में पुल बनकर तैयार हो गया गांव वालों और पाठशाला जाने वाले विद्यार्थियों को बरसात के दिनों में होने वाली परेशानी से सदा के लिए छुटकारा मिल गया दो इस कहानी का सारांश लिखो। उत्तर, गांव के ठीक बीच में एक नाला बहता था नाले के एक तरफ गांव की बस्ती और दूसरी तरफ पाठशाला और खेत थे बरसात के मौसम में जब नाला भर जाता तो बड़े बुजुर्ग किसी तरह नाला पार कर लेते परंतु पाठशाला जाने के लिए नाला लांगना विद्यार्थियों के लिए संभव नहीं था इस कारण उनकी पढ़ाई पर बुरा प्रभाव पड़ता था इस समस्या से परेशान बच्चे एक साथ मिलकर इसके निदान के लिए एक पुल बनाने की योजना बनाते हैं इस कार्य में गांव के सभी लोग बच्चों का साथ देते हैं और सबकी एकता संगठन और श्रमदान के केवल पंद्रह दिनों में पुल बनकर तैयार हो जाता है अब बरसात के मौसम में भी बच्चे पाठशाला जा सकते थे भाषा की ओर निम्नलिखित वाक्यों को पढ़ो और मोटे अक्षरों में छपे शब्दों पर ध्यान दो पढ़कर उद्देश्य विधेय अलग करके लिखो एक वाक्य हिमालय देश का गौरव है उद्देश्य हिमालय विधेय देश का गौरव है दो वाक्य महासागर अपने देश के चरण पखरता है उद्देश्य महासागर विधे अपने देश के चरण पखड़ता है तीन वाक्य निखिल कश्मीर घूमने गया था उद्देश्य निखिल विधे कश्मीर घूमने गया था चार वाक्य मुंबई देश की आर्थिक राजधानी है उद्देश्य मुंबई विधेय देश की आर्थिक राजधानी है पांच वाक्य परिश्रम सफलता की कुंजी है उद्देश्य परिश्रम विधेय सफलता की कुंजी है विद्यार्थी मित्रों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना